नमस्ते फ्रेंड, वेलकम टू आवर चैनल द नेचर ऑफ योगा। तो क्या सोच रहे हैं, आज मैं बैठ के योगा सीखने जा रहा हूँ? बिल्कुल गलत है। आज हम एक नया टॉपिक लेकर आपके सामने हाजिर हुए। जी हाँ, आज हम लोग एक ऐसे हर्बल टी दिखाने जा रहे हैं जो कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। कोल्ड एंड कफ बहुत लोगों को वेदर चेंज, रेनी सीजन या विंटर सीजन की वजह से हो जाता है, और उसकी वजह से काफ़ी लोग बाहर से मेडिसिन या कफ सिरप यूज़ करते हैं जो हमारे बॉडी पे बहुत तरीके से साइड इफेक्ट करता है। तो ये हर्बल टी जो दिखाने जा रहे हैं वो बच्चे से लेकर बूढ़े सभी पी सकते हैं। मैंने खुद ट्राई किया, अगर आप ट्राई करोगे तो 2 दिन में रिजल्ट मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं कि कैसे ये हर्बल टी बनाएंगे। सो गाइस, अब देख ले रहे हो कि हम लोग ये हर्बल टी बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट यूज़ किया मैं बता देता हूँ। मिंट लीफ है, मिंट लीफ लेना है, 6 से 8 पीस मिंट लीफ लेना है। ओके, तुलसी बेसिल है तो ये भी 6 से 8 पीस ले सकते हो। ओके, फिर क्या किया, अदरक, जिंजर, तो उसको लेके थोड़ा पीस लेना है। ठीक है, अगर पीसे तो उसका रस अच्छे से निकल जाता है। ठीक है, उसके बाद क्या है, ब्लैक पेपर, मरी। ठीक है, मरी 5 पीस लेना। ओके, उसके बाद क्या है, लौंग मीन्स क्लोव्स, वो भी 5 से 6 पीस ले सकते हो। और दारूचीनी, दारूचीनी से छोटा सा टुकड़ा ही चलेगा। और उसके साथ क्या करना है, हनी मिक्स करना है, और आप 2 कप वाटर मिक्स कर सकते हो। तो चलिए हम लोग ये स्टार्ट करते हैं प्रोसेस को। सो फ्रेंड, हम लोग प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो क्या करना है, पहले आपको कोई भी पॉट को ओवन पे रखना है, फिर आप वाटर ले सकते हो। 2 ग्लास 3 ग्लास जितना परिमाण है उतना ले सकते हो, क्योंकि मैं दिखाने के लिए सिर्फ कम पानी यूज कर रहा हूँ। ओके, अब जो हमारे इंग्रेडिएंट है वो सब धीरे धीरे डालना है। ओके, मैंने मिंट लीफ डाल दिया, तुलसी डाला, जिंजर, क्लोव, सब कुछ एक साथ डाल दीजिए। ठीक है, अब इसको 4 से 5 मिनट को अच्छे से बॉईल करना है। ठीक है, अगर 4 से 5 मिनट बॉईल हो जाए, अच्छे से बॉईल हो जाए, तो उसका कलर का पानी का कलर चेंज हो जाएगा, ब्राउन कलर का हो जाएगा। तो हम लोग बॉईल करते हैं 4 से 5 मिनट, इसे बॉईल होने दीजिए। तो फ्रेंड देख रहे हो आप, हमारा पानी धीरे धीरे ब्राउन कलर का हो रहा है, मीन्स इसका ये बॉयल हो चुका है। ठीक है, अब बारी है इसको स्टेन करने का। ओके, तो आप स्टोव या गैस को ऑफ कीजिए और इसको नीचे उतारिए और स्टेन करने का। सो फ्रेंड, अब देख रहे हो कि हमारा हर्बल टी एकदम रेडी है। तो अब क्या करना है, इसको बस इसको और कुछ नहीं, इसका प्रोसेस खत्म हो गया। अब क्या करना, सिर्फ 1 स्पून हनी डाल देना है इसमें। अब अच्छे से मिक्स करना है। तो एकदम तैयार है हमारा हर्बल टी। ठीक है, ये इसका पीने का तरीका क्या हो, आप जब पिए इसका स्मेल नाक पे जाना चाहिए, तो आपका नाक में जो सर्दी है वो निकल जाता है, गले का खराश दूर होता है। अब ये गरम गरम पीना बहुत जरूरी है, क्योंकि गला दुखता है तो गला दुखना बिल्कुल कम होता है। अगर सर्दी के कारण अपना हेडेक हो रहा है तो हेडेक भी रिमूव हो जाता है। इससे अलावा ये डाइजेस्टिव पावर के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, ये आस्थमा के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। ओके, तो गाइस, मैं कोल्ड एंड कफ के लिए आप रोजाना मॉर्निंग पे या इवनिंग पे 2 टाइम पीजिए या 4 टाइम भी पी सकते हो। तो फ्रेंड, ये बहुत ही बेहतर है बाहर का मेडिसिन से। तो आप प्लीज़ ये ट्राई करना। ओके, क्योंकि इसका कोई साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा हमारा ये वीडियो, आप ज़रूर कमेंट कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और घर पे ये चीज़ बनाएं, क्योंकि ये बहुत ही आसान तरीका है। तो हम लोग ऐसे ऐसे नया वीडियो लेके आपके सामने आएंगे। नमस्कार।